ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਰੇਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਪਿਆਰੇ, ਹਰੇਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਪਿਆਰੇ, ਹਰੇਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਏਕ ਸਿਮਰ ਪਿਆਰੇ, ਕਲ ਕਲੇ
ਤਾਰੇ ਸਾਸ ਸਾਸ ਨਿਮਖ ਨਿਮਖ ਦਿਨ ਸਰੈਨ ਚਿਤਾ Thank you.
ਚਰ ਤੂੰ ਤਣੀ ਸੱਚਾ ਅਲਖ ਅਪਾਰ
ਇੱਕ ਫਕੀਰ ਮਹਿਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੈ, ਕਹਤਾ ਹੈ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਸੇ ਮਿਲਨਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਕੇ ਮਹਿਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਔਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਸੇ ਮਿਲਨਾ ਹੈ, ਕਿ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦਾਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੀਆ ਕਰਤਾ ਥਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। सैनिकों ने कहा कि आप आ जाओ, क्योंकि फकीरों को मना ही नहीं अंदर आने की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और औरंगजेब इस वक्त नमाज अदा कर रहा है, आप पास में खड़े हो जाओ, जब नमाज खत्म होगी आप मिल लेना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ध्यान से श्रवण करना बड़ी ज्ञान की बात है। अगर आज का प्रकरण समझ में आ गया ना गुरु नानक की मेहर से, तो मोहताजगी खत्म हो जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर आदमी किसी न किसी का मोहताज होता है, किसी न किसी पे डिपेंडेंट होता है, इंडिपेंडेंट हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर ज्ञान हो गया तो तन गुरु रामदास रखे गरीब इलाज करी ना किसी दा मोहताज। बहुत बड़ी दात है ये, किसी की मोहताजगी नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शब्द सर्वन कर रहे हो, सब मांगते तू दाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक तू ही दाता है, बाकी सब भिखारी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई छोटा कोई बड़ा है, सब भिखारी मांगने वाले ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम भिखारियों की नफरत की नजर से देखते हैं, गुरु हमको बेचारा नफरत नहीं कर सकता हमसे, नहीं तो वो भी नफरत ही करे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब देखो मांगता ही रहता है, मांगता ही रहता है, इसकी तृप्ति होती ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। यहाँ तक भी ठीक है, यहाँ तक भी ठीक है कि गुरु से मांगे, अपने गुरु से, पर जब दूसरे के आगे हाथ फैलाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ठीक है, गुरु से ना मांगे तो किससे मांगे, हमारा और है कौन। अभी हमारी शुरुआत है तो गुरु से मांग सकते, पाचा ये चाहिए ये चाहिए। भगत कबीर जी ने मांगा है, भगत नामदेव जी ने मांगा है, भगत धनी ने मांगा है, पर फिर एक समय आता है मांगना खत्म हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फिर शुक्राना हो जाता है। फकीर चला गया अंदर, औरंगजेब नमाज अदा कर रहा है। नमाज खत्म करने के बाद उसने दो हाथ उठाए अपने औरंगजेब ने और दुआ मांग रहा है खुदा से, या खुदा मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। फकीर हैरान हो गया सुनकर। और मुड़कर बाहर चला गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाहर चला गया। जब नमाज अदा हो गई, औरंगजेब ने आंखें खोली तो सैनिकों ने कहा एक फकीर आया था, पर आप उसने कहा था आपसे मिलना है, पर आपको नमाज अदा करते देखा और चला गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। औरंगजेब कहना उसे पकड़ के लाओ भाई, बुला के लाओ, कुछ चाहिए होगा, कुछ मांगना होगा, फकीर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
बुला कर लाया गया। फकीर कहने लगा मुझे जरूरत नहीं भी मिलने की। वो कहने लगे नहीं वो बुला रहे हैं, महाराजा हैं, सुल्तान है, जाना पड़ेगा। फिर हर जब बोलिए धन गुरु नानक, फकीर आ गया। औरंगजेब कहने लगा भाई कुछ काम था, कुछ चाहिए था। कहने लगा हाँ मैं मांगने ही आया था तुझसे, फकीर हूँ मैं, जरूरत थी कुछ सामान की, मांगने ही आया था, पर देखा तू तो मुझसे बड़ा भिखारी है। फिर हर जब बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, और जिससे तू मांग रहा है तो मैं भी उसी से क्यों ना मांगू। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, जिससे तू मांग रहा है मैं भी उसी से मांगूंगा। अगर वो तुझे दे सकता है मुझे क्यों नहीं देगा। आज मुझे पता चला कि मैं फकीर होता हूँ तो भी पूरा फकीर क्यों नहीं। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, कि मोहताजगी करके रखिए, कभी कोई दे देगा कभी कोई दे देगा। ये नहीं कि जिसको सब जो सबको दे रहा है वो मुझे भी दे देगा। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यही पातशाह समझा रहे हैं, यही बात समझा रहे हैं। गुरु नानक पातशाह का ये उच्चारण किया हुआ शब्द है, सब मंगते तू दाता, इक्को देवनहार, एक ही देने वाला है। इस बात को मन में बिठा लो, जरिया कोई भी हो सकता है, देने वाला वो एक ही है। जरिए बदल जाएंगे, वो देता रहता है, देंदा दे लेंदे थक पाए, जुगा जुगंतर खाई खाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जुगों से दे रहा है पर देने वाला वो एक ही है। हमारी भूल कहाँ पर होती है, हम देने वाला जो बीच में मीडिएटर है उसे देने वाला मान लेते हैं, और ये हमारी सबसे बड़ी भूल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पातशाह ने इस विषय में गुरबाणी में क्या क्या कहा है, भक्तों ने क्या क्या कहा है, कमाल के पहलू हैं, इसलिए इसे समझते हैं आज, ताकि हमारी मोहताजगी खत्म हो जाए। कि मांगना किससे है और दुनिया से मांगने में क्या नुकसान है। जो हम लोग दूसरों से इच्छा लगा रखते हैं, किसी अमीर आदमी से इच्छा लगा रखते हैं, अमीरों से दोस्ती करते हैं कि जरूरत काम आएंगे, ये एक एक चीज के बारे में वाणी में कहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि क्या होगा अगर तूने ये किया तो, क्या होगा अगर तूने ये किया तो, एक एक बात डिटेल में बताइए पातशाह ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, सब मंगते तू दाता, सब मंगते तू दाता, अपना मीत स्वामी गाये, आसना अवर काहू की कीजे, सुखदाता
सुख दाता प्रभ त्याई। हर से बोलिए धन गुरु नानक। पांचवे गुरु नानक गुरु अर्जन देव जी महाराज शब्द में समझा रहे हैं कि मालिक प्रभु ही असली मित्र है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फ्रेंड इन नीड इज फ्रेंड इन डीड। जो मुसीबत के वक्त काम है वही असली मित्र होता है और सच्चा मित्र सिर्फ परमात्मा है। गुरु अर्जन देव जी महाराज समझा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपना मीत स्वामी गाइए, गुण गाने हैं तो उसे एक के गा। हम क्या करते हैं, जो मदद कर दे उसके गुण गाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अरे उसके पीछे छिपी हुई ताकत को पहचान, अगर वो ना वर्ते ना किसी के अंदर तेरी मदद भी ना हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी वचन किया करते थे, अरदास करके फोन किया करो मदद के लिए गुरु साहब जी को। अच्छा तरस कर, क्योंकि अरदास करने के बाद जब फोन करोगे तो फोन लगेगा भी, सामने वाला मदद भी करेगा क्योंकि ये वर्तेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नहीं तो मुसीबत के बाद अपने ही साथ छोड़ जाते हैं क्योंकि भीतर वो नहीं है। गुरु नानक को अरदास करके फिर वो वर्तता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फोन उठते भी हैं, काम होते भी हैं क्योंकि करने वाला ये है, पहले इसको पकड़ लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब मंगते तू दाता। गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं अपना मीत स्वामी गाइए, आस ना अवर काहू की कीजे। किसी और की आस मत रख। कैसे गा गुण? गुण गाने का भी तरीका है कि केवल तू ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बैकअप प्लान नहीं होना चाहिए, तूने नहीं किया तो फिर मैं वैसे कर लूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पूरा विश्वास पाछा तू ही है। राख प्रभु पावे मार तेरी मर्जी, पर मैं तुझे छोड़ के किसी और से नहीं मांगूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आस ना अवर काहू की कीजे, सुख दाता प्रभ त्याई है। ये सुखों का दाता है। एक पॉइंट बड़ा समझने वाला है, इसे सुखदाता कहा है बार बार, हजारों बार अक्षर है सुखदाता वाणी में। गुरु को सुखदाता कहा है, क्यों? जो दात गुरु से प्राप्त होती है, ध्यान से समझ श्रवण कर लेना इस बात को, दात जो गुरु देता है उसमें सुख होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो दात गुरु से प्राप्त होगी वो सुखों के साथ प्राप्त होगी, वो सुख देगी। जो दात जादू टूनों से प्राप्त होगी, बाबाओं से पास जाके प्राप्त होगी, वो दुख देंगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मांगो तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के आगे खड़े होकर, गुरु नानक को हाजिर नाजिर जानकर। एक सच्ची घटना है बाबा ईश्वर सिंह जी राणा साहिब वालों के समय की। वो कथा प्रवचन कर रहे हैं, एक बच्चा भाग रहा है यहाँ वहाँ वहाँ यहाँ वहाँ यहाँ, चिल्लाते जा रहे हैं। माता रोकने की कोशिश कर रही है, पिता रोकने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो संगत में चिल्लाते ही जा रहे हैं। महापुरुषों ने गौर से देखा, कहने लगे ये बच्चा कहाँ से हासिल किया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसकी माता आ गया, वो सच सच बता गुरु संगत में बैठी है, कैसे हासिल किया है बच्चा। कहने की किसी जादू टूने तांत्रिक ने कहा था शमशान घाट में जाके इतने दिन दिया जलाना, ये पढ़ना, घर में औलाद हो जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो महापुरुष कहने के शमशान घाट में कौन रहते हैं? प्रेत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भूत रहते, भूत ही आ गया तेरे घर में, अब भाग रहे, किसी के कंट्रोल में नहीं है, तेरे जीना हराम कर देगा ये। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यही दात अगर गुरु दे, गुरु के आगे झोली फैलाई हो, विश्वास रखा हो, गुरु दे, सुख ही सुख मिलेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुखदाता हर त्याई है, जब वो देता है उसमें सुख होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बस जिद करके न लिया जाए कुछ, बात को बड़ी बारीकी से समझना।
बच्चा आग में हाथ डालना चाहता है, पिता रोकता है। बच्चे को आग अच्छी लगती है, चमक रही है, रंग इतना प्यारा है, उसे नहीं पता जला देगी। कोई चीज हम ढीठ होकर मांगते जाए मांगते जाए मांगते जाए, गुरु भी ज्ञान छुड़ा के बोलते ले फिर प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, उसमें भी सुख नहीं होता। सुख तब होता है जब गुरु अपने आप दे। अरदास करो गुरु मुझे मन है ये चाहिए, बड़ी ध्यान से समझना, ये महापुरुषों की बताई युक्ति है। अच्छा मेरा मन है मेरा वीजा लग जाए, मेरा मन है पर मैं आगे की नहीं जानता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तू आगे की जानता है, तरस कर। अगर मेरे लिए सही है तो वीजा लगा दे, अगर मेरे लिए सही नहीं है तो मुझे भाड़ा मारने के दांत बख्श, मैं उदास ना हो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुझे बालक चाहिए, मुझे बच्चा चाहिए, पर अगर यही बच्चा मुझे बड़ा होकर घर से निकालने वाला है, यही बच्चा मैं आगे जिंदगी में ये कहूँ कि इससे अच्छा तो मर जाता, तो मुझे मत देना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और मुझे भाड़ा मारने की ताकत भी देना कि ना मिले तो मैं संतुष्ट रहूं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम क्या करते हैं, पीछे पड़ जाते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ गए वहां गए उन महापुरुषों के पास गए, चाहिए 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 चाहिए, फिर तंग आके जब गुरु देता है उसमें सुख नहीं है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब तो समझ जाओ, ज्ञान हासिल कर लो। ज्ञान सबसे बड़ा यही है, विण तुद होर जे मंगना, सिर दुखा के कुछ भी मांग लो। बाणी कह रही है, औलाद मांग लो, बंगला मांग लो, गाड़ी मांग लो, सिर दुखा के दुख, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दे नाम संतोखिया, ये सब चीजें सुख तब देंगी, पदार्थ तब तक सुख देंगे जब तक उसमें देने वाला शामिल है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और गाड़ी मिली है, नितनेम बढ़ा लिया है कि जब जी सब जी का सुख देगी गाड़ी, बंगला मिला है, कारोबार बढ़ाए, थोड़ा सा नेम बढ़ा लिया, सुख देगा, क्योंकि उसमें आप भूले नहीं, आपने नेम बढ़ा लिया, शुक्राना किया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब नितनेम 10 पाठ जब जी साहब जी का है, कारोबार बढ़ गया, नितनेम हो गए 8, 5 पाठ जब जी साहब जी के नुकसान है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुख आ जाएगा, सुख चला जाएगा, सारा कुछ नाम के आश्रय पे खड़ा है। फिर भी पाछा कहते हैं, अगर तुझे कुछ चाहिए अपने गुरु से मांग ले, अगर तेरे लिए सही होगा वो जरूर देगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर गुरु को छोड़ के मांगेगा तो उसके बारे में क्या कहे, आगे भी शब्द को श्रवण कर लेते हैं। सुख मंगल कल्याण जिसे कर तिस ही सरणी पाई, सुख मंगल कल्याण जिसे कर तिस ही सरणी पाई। जिसकी दांतों में सुख छिपा है, कल्याण छिपा है तेरे, जो वो दांत देगा तुझे उसकी शरण में रहे। शरण में कैसे रहते हैं, नितनेम संभालो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अमृत वेला रहना उसकी शरण है, नितनेम करना उसकी शरण है, वाणी से जुड़े रहना, सिमरन करना उसकी शरण है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब आगे श्रवण कीजिए, गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं, तिस है त्याग मानुख जैसे वो तौलाज लोन हुए जाए, तौलाज लोन हुए जाए,
अगर उसे छोड़कर किसी आदमी से मांगा, किसी इंसान से आस रखी कि ये दे देगा, एक बात याद रखना, दुनिया आपको कितने भी पैसे दे दे, कोई करोड़ रुपया भी दे देना, पूरी नहीं पड़ेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु 100 भी दे देगा उससे पूरी पड़ जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पूरी गुरु के देने से ही पड़ती है, बाकी चाहे कोई कितना भी कुछ भी दे दे, कभी पूरी नहीं पड़ती। पाचा कहते हैं उल्टा शर्मसार होना पड़ता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो लोगों से आस रखता है वो हमेशा शर्मसार होता है, हमेशा बेइज्जत होता है। वाणी कह रही है, सुख मंगल कल्याण जिसे कर तिस ही शरणी पाई है, तिसे त्याग मानुख जे सेवे। उसे छोड़कर अगर मानुख से आस रखेगा तो लाज लोन हो जाइए, शर्मसार होगा। अगर किसी इंसान की खुशामद की, शर्मसार होगा, बेइज्जत होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो क्या करें, आगे पातशाह कहते हैं, एक ओट पकरी ठाकुर की, गुर मिल मत बुद्ध पाइए, गुण निधान नानक प्रभ मिलिया, सगल चुकी मुहताइए। यहां से बोलिए धन गुरु नानक। कह लगे, ये बात उसी को समझ में आती है जिसको बुद्धि मिल गई हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक ओट पकड़ी ठाकुर की, गुरमिल मत बुद्ध पाई है। जिसने गुरु, गुरु जिसे मत दे देना सुमत दे दे, वो ये बात समझ सकता है कि गुरु से ही मांगना चाहिए और किसी से नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुण निधान नानक प्रभ मिलिया, सगल चुकी मोहताई है। अगर ये ज्ञान मिल गया तो मोहताजगी खत्म हो जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सगल चुकी मोहताई है, तेरी मोहताजगी खत्म। ना किसी का डर, ना किसी का भय, ना किसी की गुलामी, आजादी इसे कहते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आजादी का मतलब होता है किसी का डर नहीं। हम आजाद नहीं है सच पूछो तो, हम सोचते हैं कि हम आजाद है, आजाद देश के वासी है, हम अपने मन के गुलाम हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सबसे खतरनाक चीज तो ये है, भर्मों में फंसे हुए हैं, जादू टूना मंत्र फलाना, क्या है, मन के गुलामी, डर डर के जीना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आजादी पूछो महापुरुषों से, नाम जपने वालों से, किसी का डर नहीं, किसी का भय नहीं, कुछ आ गया कोई गम नहीं, कोई खुशी नहीं, कुछ चला गया कोई गम नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, सब मंगते जी।
ਰੱਖਸੀ ਜੀਅ ਸਰੀਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧਨ ਗੁਰਨਾ। ਭਗਤ ਫਰੀਦ ਜੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੇ ਖੁਦਾ ਐਸਾ ਸਮਾਂ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਮੇਂ ਮਤ ਲਾਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਮੇਂ ਬੈਠ ਕਰ ਕੁਛ ਮਾਂਗੂ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਤੁਝੇ ਛੋੜ ਕਰ ਮੁਝੇ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪੇ ਬੈਠਣਾ ਪੜੇ, ਬਾਹਰ ਪਰਾਏ ਹੈ ਕਿਸੀ ਪਰਾਏ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਮੁਝੇ ਜਾਣਾ ਪੜੇ। ਸਾਈਂ ਮੁਝੇ ਨਾ ਦੇ, ਮੁਝੇ ਐਸਾ ਜੀਵਨ ਮਤ ਦੇਣਾ, ਔਰ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਮੇਂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਝੇ ਐਸਾ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ, ਅਗਰ ਕਿਸੀ ਔਰ ਸੇ ਮਾਂਗਣਾ ਪੜੇਗਾ ਤੁਝੇ ਛੋੜ ਕਰ, ਤੋ ਉਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣ ਲੈ ਲੈਣਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬਾਹਰ ਪਰਾਏ ਬੈਸਣਾ ਸਾਈਂ ਮੁਝੇ ਨਾ ਦੇ, ਜੇ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਰੱਖਸੀ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਐਸਾ ਕਰਨਾ, ਜੀ ਸਰੀਰ ਲੈ ਲੀ, ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਲੈ ਲੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਪਰ ਮੁਝੇ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਸੇ ਮਾਂਗਣੇ ਪਰ ਮਜਬੂਰ ਮਤ ਕਰਨਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਜੋ ਇਹ ਬਾਤ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਜਾਏ ਪਰ ਕਿਸੀ ਔਰ ਸੇ ਨਾ ਮਾਂਗਣਾ ਪੜੇ। ਬਾਬਾ ਕੁੰਦਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਚਨ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਮਾਂਗ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਰੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਂਗ ਹੋ ਉਸਕੇ ਪੀਛੇ ਤੀਨ ਗੁਣ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਏ ਇਨਸਾਨ ਮੇਂ। ਡਰ ਨਾ ਛੋੜੇ, ਕਾਲਾ ਨਾ ਪਵੇ, ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਹਿੰਦੀ ਮੇਂ ਕਹੇ ਤੋ ਘਾਈ ਨਾ ਕਰੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਔਰ ਅਹੰਕਾਰ ਨਾ ਕਰੇ। ਇਹ ਤੀਨ ਗੁਣ ਅਗਰ ਇਨਸਾਨ ਮੇਂ ਹੋ, ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਂਗ ਹੋ ਵੋ ਪੂਰੀ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਦੇਤਾ ਹੈ ਜੋ ਮਾਂਗੇ, ਅਹੰਕਾਰ ਨਾ ਕਰੇ, ਡਰ ਨਾ ਛੋੜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋਗਾ। ਜਿਤਨੀ ਬੜੀ ਦਾਤ ਹੋਗੀ ਉਤਨਾ ਬੜਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋਗਾ। ਅਗਰ ਫਿਸਲ ਗਏ, ਦੁੱਖ ਮੇਂ ਇਨਸਾਨ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਫਿਸਲਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕੋਈ ਰੋਗੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਡਾਕਟਰ ਠੀਕ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, ਤੋ ਆ ਜਾਤੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ, ਫਲਾਣਾ ਬਾਬਾ ਹੈ, ਚਲੋ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਔਰ ਆਦਮੀ ਸੋਚਦਾ ਜਾਣੇ ਮੇਂ ਖਰਚ ਕਿਆ ਹੈ, ਹਮ ਗੁਰੂ ਕੋ ਥੋੜਾ ਛੋੜ ਰਹੇ ਹੈ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਕੋ ਪੀਠ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਹਮ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸੇ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਬਾਕੀ ਸਭ ਤੂੰ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਯੇ ਰੋਗ ਤੂੰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ। ਗੁਰੂ ਕੋ ਪੀਠ ਦੇ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਪੜੋਸੀ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਖਰਚੀ ਮਾਂਗੇਗਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਵੀ ਦੁਤਕਾਰਾ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਕਹਾ ਜਾਏਗਾ, ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਤੁਝੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇਤਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿਸਕੀ ਹੋਗੀ, ਹਮਾਰੇ ਗੁਰੂ ਕੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਸੀ ਲਈ ਇਹ ਬਾਤ ਮਨ ਮੇਂ ਬਿਠਾ ਲੋ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਦੇ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਦੇਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਬਸ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਇਤਨਾ ਕਰ ਲੋ ਕਿ ਜਬ ਦੁੱਖ ਆਏ ਤਬ ਡੋਲਣਾ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਵਹੀ ਨਹੀਂ ਡੋਲੇਗਾ ਜਿਸਕਾ ਨਿਤਨੇਮ ਪੱਕਾ ਹੋਗਾ। ਬਾਰ ਬਾਰ ਦਾਸ ਨਿਤਨੇਮ ਕੇ ਬਾਤ ਕਿਉਂ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਇਤ ਉਤ ਕਦੇ ਨਾ ਡੋਲੇ ਜਿਸ ਰਾਖੇ ਸਿਰਜਨ ਹਰ ਕਬ ਸਾਥ ਮੇਂ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਹਰ ਕਾ ਸਿਮਰਨ ਜੋ ਕਰੇ ਸੋ ਸੁਖੀਆ ਸੰਸਾਰ। ਕਬੀਰ, ਹਰ ਕਾ ਸਿਮਰਨ ਜੋ ਕਰੇ ਸੋ ਸੁਖੀਆ ਸੰਸਾਰ, ਜੋ ਸਿਮਰਨ ਕਰੇਗਾ ਉਸੇ ਯਾਦ ਮੇਂ ਰੱਖੇਗਾ ਵੋ ਸੁਖੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਉਸਕਾ ਮਨ ਡੋਲਤਾ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਯਹਾਂ ਨਾ ਵਹਾਂ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਡੋਲੇਗਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਸੀ ਲਈ ਸਭ ਮੰਗਤੇ ਆ
मंदिर के बाहर खड़ा है सुबह से शाम तक, शराब के लिए पैसे चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शराब पीनी है कोई कुछ दे दे, पर कोई कुछ दे नहीं रहा, क्योंकि उसके मुख में से शराब की बदबू आ रही। लोग कहें कि पैसे देंगे तो शराब पी लेगा ये। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी ने कुछ नहीं दिया, सुबह से शाम हो गई, शाम को जाके खड़ा हो गया शराब खाने के ठेके के बाहर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहाँ लोग पीते हैं मांगने लग गया, एक पी के बाहर आया पी के बाहर आया और सीधा आके 500 रुपए का नोट दे दिया उसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो शराबी कहता है, हे भगवान तूने अपना एड्रेस कहाँ का दिया और रहता कहाँ पर है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बात समझने की, ये शराबी को भी पता है कि ये नहीं दे रहा, भगवान दे रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हमें इंसान दिखाई देता है, उस शराबी को उसमें से भी भगवान दिखाई दे रहा है कि दिया भगवान ने है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक सच्ची घटना है, एक दरबार की, मेरे सामने की बात है। कोई कीर्तन या कीर्तन कर रहा था, शराब क्या क्या कराती है, कीर्तन या कीर्तन कर रहा था, थोड़ी सी संगत बैठी थी, मैं भी बैठ के सुन रहा था। एक आया कोई पी के, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, पूरा नशे में, और उसने 500 के बंडल निकाला, 500 के नोटे को, और सब कीर्तनियों पे ऐसे वार दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कीर्तनी बड़े खुश हो गए कि इतने पैसे, क्योंकि उनको कोई 10 रुपया रखता, कोई 20 रुपया रखता था, उनको 25-30 हज़ार रुपये मिल गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बहुत खुश हो गए। वो तो अगले दिन वो आ गया फैमिली के साथ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि ये तो पिया हुआ था, सारी तनख्वाह इनके ऊपर डाल गया, पैसे वापस करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। झगड़े हो गए वहां पे, धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे, विश्वास आ जाए कि देने वाला एक तू ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मंदिर के बाहर भिखारी बैठे थे, सेठ रोज दान देता था, मंदिर में जाता था। एक दिन सेठ ने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती, रोज रोज भीख मांगते हो? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कह देते ना कई बार भिखारी से आदमी, सेठ ने कह दिया कि रोज रोज भीख मांगते तुम्हें शर्म नहीं आती। वो एक भिखारी समझदार था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगा, सेठ जी हम यहाँ पर खड़े होते हैं, आपसे एक दिन का खाना मांगते हैं, केवल एक टाइम का, अब वो देते हो, आप अंदर जाकर हमसे बड़े भिखारी हो, करोड़ों अरबों मांगते हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, आपको तो शुक्राना ही नहीं है, हम तो एक टाइम का खाना मांगते हैं, आप तो आगे पुश्तों के लिए मांगते हो जाकर अंदर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब आप हिसाब लगा लो, बड़ा भिखारी कौन है, हम या आप? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सच है ना, हम यहाँ पर आके क्या क्या मांगते हैं, क्या उम्मीद रखते हैं गुरु से? 10 रुपए गोलक में डाल के 10 लाख देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो भी जायजा मैं कहता हूं, पर मांगो केवल गुरु से। वाणी कहती है, गुरु को छोड़कर। बात को थोड़े ध्यान से समझना, जब कोई तकलीफ आती है इंसान पर, जब मजबूरी होती है, मांगना इंसान से ही पड़ता है, पर मन में एक खाना होना चाहिए, एक ख्याल होना चाहिए, एक अरदास गुरु को, पाछा तू अगर साथ देगा, उसमें वर्तेगा, तभी वो मेरी मदद करेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
उसका शुक्राना नहीं, शुक्राना गुरु नानक का। जैसे वो शराबी ने कहा कि तू रहता कहाँ पर है, एड्रेस कहाँ पर है, तू रहता कहाँ पर है, उसको उस शराबी में से भी भगवान दिखाई दिए मंदिर में जब नहीं कुछ मिला। हमें नहीं दिखाई देता भगवान, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, हमें इंसान दिखाई देता है और हम उसकी खुशामद करने लग जाते हैं। और वाणी कहती है जब तू इनकी खुशामद करेगा अमीर आदमी की, तुझे पछताना पड़ेगा। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दुनिया से कुछ लेगा ब्याज समेत लौटाना पड़ेगा, और देने वाला जताएगा अलग से, शर्मिंदा अलग से करेगा, ये सच्चाई है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु जब देता है कभी वापस नहीं मांगता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और उसके देने से पूरी भी पड़ती है, वो दे रहा है वो पूरी कैसे नहीं पड़ेगी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सब मांगते तू दाता, तू दाता, पानी के बदले दूध मांगती है, पानी पिलाएगी उम्मीद रखेगी तुझे तू दूध पिलाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बादशाह क्या कहते हैं बड़ी ध्यान से सर्वे करना, दूसरे गुरु नानक गुरु अंगद देव जी महाराज क्या कहते हैं। बहुत सारे लोग बड़े लोगों से अमीर लोगों से दोस्ती बनाने की कोशिश करते हैं कि इनसे कभी लाभ हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक नेचुरल फिनोमेना एक्चुअली समाज का, अपने से बड़े से मित्रता करने की कोशिश करता है कि मुसीबत वक्त काम आ जाएगा, कोई मदद कर देगा। पाछा कहते हैं बहुत बड़ी मूर्खता कर रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं नहीं कह रहा, गुरु अंगद देव जी महाराज कह रहे हैं, श्रवण कीजिए क्या कह रहे हैं। नाल ए आने दोस्ती वडारू सुने हो, नाल ए आने दोस्ती वडारू सुने हो, पानी अंदर लीक जो तिसदा था न थे हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाल ए आने दोस्ती, मूर्ख इंसान से दोस्ती करेगा, दो बातें यहाँ पे कही है। मूर्ख इंसान अगर किसी मूर्ख इंसान से दोस्ती करेगा, एक कहावत है कि सियाना दुश्मन मूर्ख दोस्त से 100 गुना अच्छा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुश्मन सियाना हो तो भी अच्छी बात है, दोस्त मूर्ख नहीं होना चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि दोस्त मूर्ख हो गया तो तुझे दुश्मन की जरूरत ही नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पाछा वही कह रहे हैं गुरु अंगद देव जी महाराज, मूर्ख से दोस्ती मत कर। मूर्ख किसे कहते हैं,
जो मुख को आगे रखता हो दिमाग को पीछे, बोले पहले सोचे बाद में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुंह रख, जिसने मुंह को आगे रख दिया मुंह रख। वड्डा रूसो ने अपने से अमीर आदमी से ने उनसे स्नेह करेगा, उसे दोस्ती बनाएगा। अगर तूने ये दो काम किए, मूर्ख से दोस्ती, अपने से अमीर आदमी से दोस्ती, तो क्या होगा? पानी अंदर लीक जो तिजदा था ना थे, पानी में लकीर खींचो क्या होता है? खत्म, थोड़े समय में खत्म, उसी वक्त खत्म। लकीर ठहरती नहीं पानी में। पानी अंदर लीक जो तिजदा था ना थे, जिस प्रकार पानी में लकीर नहीं ठहरती, तेरी दोस्ती वो उस वहां पर नहीं ठहरेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा नुकसान हो जाएगा, दोस्ती टूट जाएगी। तो ये बेवकूफी, ये मूर्खता कर ही मत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो क्या करें? सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, सब मंगते तू दाता, सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, सब मंगते तू दाता। हर एक को दाता सेवी है, हर एक को त्याये, हर एक को दाता मंगिए मन चिंदिया पाई, जे दूजे पासो मंगिए ता लाज मराइए, ता लाज मराइए। गुरु नानक पाशा कह रहे हैं, कितनी सख्त पंक्तियां कह रहे हैं। हर एक को दाता सेविए, हर एक त्याई है, एक दाते को पकड़, उसको सिमरन कर, उसी को ध्यान धर। हर एक को दाता मंगिए मन चिंदिया पाइए, एक दाते से जब मांगेगा जो चाहिए वो तुझे मिलेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जे दूजे पासो मंगिए ता लाज मराइए, कहते ना चुल्लू पर पानी में डूब मर, वो कहा है गुरु नानक पातशाह ने। अगर दूसरे से मांगने जा रहा है गुरु को छोड़कर तो डूब मर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ता लाज मराइए। भाई भाई साहब, भाई गुरुदास जी एक अलग ही ढंग से समझाते हैं, श्रवण कीजिए क्या कहते हैं। जैसे बछड़ा बिछर परयान गाए धन, जैसे बछड़ा बिछर परयान गाए धन, दुग्ध न पान करे मारत है लात ही। ऐसे बोलिए धन गुरु नानक। अपनी गाय से बछड़ा बिछड़ा दूसरी गाय के थन में जाके मुंह लगा दिया, क्या करेगी दूसरी गाय? के लात मारेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, ये मेरा बच्चा नहीं है, लात मारेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जैसे बछड़ा बिछर पर है आन गाय थाने, दुग्ध न पान करे मारत है लात ही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जैसे मान सर त्याग हंस आन सर जात, खात न मुक्ता फल पुगत न गात ही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हंस मान सरोवर छोड़कर किसी दूसरे सरोवर में जाके बैठे, उसे वहां पर मोती चुगने को नहीं मिलेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जैसे राज द्वार तज आन द्वार जात जन, होत मान भंग मैं माना कहूं बात की, होत मान भंग। अब देखते हैं ना, एक पॉलिटिशियन एक पार्टी से निकल के दूसरी पार्टी में गया,
पर वहां पर उसको वो इज्जत नहीं मिलती। फिर हर से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि डर रहता है कि अगर इसे छोड़ के आए तो कल मुझे भी छोड़ जाएगा। फिर हर से बोलिए धन गुरु नानक। पॉलिटिशियन का उदाहरण दिए है यहाँ पर, फिर हर से बोलिए धन गुरु नानक, कि जिस प्रकार उसे वो मान सत्कार वहां नहीं मिलता, अगर तू दूसरे से जाके मांगेगा तेरा मान सत्कार नहीं होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तैसे गुरसिख आन देव की शरण जाए, रहे हो ना परत राख सकत ना पात की। गुरु को छोड़कर किसी और से मांगेगा तेरी इज्जत नहीं रहेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बेमुख तो हो ही गए हम, इज्जत भी नहीं रहेगी। बेमुख इंसान कब होता है? जब उसका विश्वास टूटता है गुरु से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बड़ी प्यारी घटना याद आ गई, वो लेनी भी थी, ऐतिहासिक घटना ही है, ऐतिहासिक। पट्टी इलाका है, पट्टी इलाके का एक बहुत बड़ा राजा कह लीजिए, बहुत बड़ा सेठ कह लीजिए उस जमाने का, जिसका नाम है दुनीचंद सेठ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसके घर में चार लड़कियां हो चुकी हैं, एक के बाद एक लड़की, लड़का चाहता है, उसके लिए मंदिर में पूजा कराता है, मस्जिदों में दुआएं मंगवाता है कि मेरे लिए करो, सब धन खर्चता है बहुत, जो किसी ने कहा सब करता है कि लड़का हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पांचवी भी लड़की हो गई, फिर करवाता है, छठी भी लड़की हो गई। अब उसने बहुत सारा धन खर्च करके बहुत कुछ कराया, सब ने कहा सातवें लड़का ही होगा, और सातवीं भी लड़की हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसे इतना क्रोध आया, गुरु से विश्वास उठ गया उसका। अब क्या किया उसने, मंदिर मस्जिद बंद करवा दिया अपने राज्य में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि भगवान है ही नहीं। इतना पूजा पाठ मैंने किया, पर वो लड़कों के बदले लड़की ही देते जा रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। अब समय आता गया, बीतता गया, तो अब उसको अहंकार होने लगा कि सबको देता तो मैं ही हूँ, सब कुछ मैं राजा हूँ, तो भगवान तो मैं ही हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब एक एक से पूछता फिरता है कि तुम्हें कौन देता है, लोग डर के बोलते हैं आप देती हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि राजा है, मरवा देगा, सजा दे देगा। एक दिन अपनी बेटियों से बेटा बुला के पूछ लिया कि तुम्हें खाने को कौन देता है, पहनने को कौन देता है, इतने सुखो ऐशो आराम कौन देता है। छह बेटियों ने कहा आप देते हो, सातवीं चुप रही, जो आखिरी में जन्म दिया जिसने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो कहने की तूने जवाब नहीं दिया, कहने की पिताजी ये सब झूठ बोल रही है, नमित आप हो, आपके थ्रू मिलता है, पर देने वाला कोई और है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमें वो देते हैं जो आपको भी देता है। नाराज हो गए, तुझे लगता है भगवान देता है, भगवान है ही नहीं, मैं ही देता हूं। अब मैं तेरी शादी ऐसे आदमी से करूंगा, तेरी किस्मत मैं लिखूंगा, इन सबको राजकुमारों से शादी करूंगा, तेरी शादी ऐसे बीमार आदमी से, ऐसे गरीब आदमी से, ऐसे पिंगले से करूंगा कि तू याद रखेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और उसने यही किया, सैनिकों को भेजा ढूंढ के लाओ कोई, एक कोड़ी मिला जो चल नहीं सकता, उसके हाथ गले हुए, पाँव गले हुए, जो एक लकड़ी की रेड़ी बना के उसको ऐसे चलते हैं ना, लकड़ी के बना के उसके ऊपर जमीन पे रिड़कते हैं घिस घिस कर, उस पर बैठा हुआ है। दोनी चंद ने उसकी शादी अपनी बेटी से कर दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और कहने का अब बता, तो कहती है सब भगवान देता है, अब ये मैंने तेरी शादी कर दी, अब बता। वो कहने लगी पिताजी शादी आपने नहीं कराई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
इसमें भी कोई पीछे है जो इसने करवाई है, और जिसने करवाई है मुझे उस पर विश्वास है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घर से निकाल दिया, जा फिर इसके साथ। वो अपने पति को लेकर जगह जगह भटक रही है, शॉर्ट में दास ले रहा है क्योंकि समय कम है। कहाँ पहुंची? वाह, सारे गा लेते दो मिनट। तन गुरु रामदास जी, तन गुरु रामदास जी, धन गुरु नानक। अभी क्या किया इसने? ध्यान से विचार करेंगे, इसने विश्वास रखा है कि एक ही देने वाला है, कोई और नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरा पिता, मेरा राजा मुझे नहीं दे रहा, गुरु दे रहा है जो देता है। और उस विश्वास के सदके पहुंच गए गुरु रामदास जी के दर पे। अभी हरमंदर से प्रकट नहीं हुआ है, बना नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस घटना के बाद प्रकट हुआ हरमंदर साहब। वो पति को छोड़कर एक तालाब के किनारे चले गए भोजन लेने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका नाम इतिहास में आया है रजनी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और पति वहां बैठा है जो लूला, मतलब पिंगला है हर तरह से, घात पांव गले हुए, चल नहीं सकता। इसने देखा वहां बैठे बैठे कौवे आ रहे हैं, डुबकी लगा रहे हैं जल में और सफेद होकर निकल रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। काले कौवे आ रहे हैं, डुबकी लगा रहे हैं, सफेद होके निकल रहे हैं। सच्ची घटना जो इतिहास में सब ने लिखी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसके मन में भाव जागा कि ये तो कोई अद्भुत जल है। चल नहीं पा रहा था, घिसट घिसट कर आगे गया। एक बेरी थी, बेरी, बेरी का पेड़ था, उसकी टहनी पकड़कर ये भीतर उतर गया। और भीतर उतर के जब बाहर आया, पूरा शरीर निरोगी, खूबसूरत नौजवान। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसकी तरफ कोई देखना नहीं चाहता था, पूरा कुष्ठ रोग से भरा हुआ, वो रोग उसके ठीक हो गए। रजनी जब भोजन लेकर लौटी, रोने लग गई कि मेरे पति को मार दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस आदमी ने मेरे पति को मार दिया। कहाँ है मेरा पति? यहाँ डुबो दिया है। क्या किया है आपने? उसे लगा उसे पाने के लिए इसके पति को मार दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कहने लगा, नहीं मैं ही तुम्हारा पति हूँ। वो माने ना कि वो कोड़ी चल नहीं सकता, ये अपने पाँव पे खड़ा और इतना खूबसूरत नौजवान है। वो कहने लगा, नहीं मैं ही हूँ। रजनी ना माने तो उसने कहा, देखो मैं टहनी पकड़ कर नीचे उतरा था, मेरा एक हाथ में वो रोग बाकी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो जल में नहीं डूबा था, तो उसने रजनी के सामने हाथ जल में डुबोया, बाहर निकाला तो वो भी निरोगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
ये वही बेरी है जिसे हम दुखभंजनी बेरी कहते हैं। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। हरमंदिर साहब की परिक्रमा में यहीं पर उसने स्नान किया था। गुरु अमरदास जी ने, गुरु रामदास जी ने जब इसे प्रकट किया, प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। और ये सरोवर कोई आम सरोवर नहीं है सात संगत जी। अगर इतिहास को पीछे जाएंगे ना, बहुत पीछे के चैप्टर खोलेंगे, तो गुरु नानक पातशाह के जो माता पिता, गुरु नानक पातशाह की बहन बेबे नानकी, राय बुलार, लालो जी, 7-8 लोगों ने यहाँ पर मिलकर इस सरोवर पे तप किया था। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कि निरंकार के दर्शन करने हैं प्रतक, किसी ने मांगा कि मेरे घर में निरंकार का जन्म हो, किसी ने मांगा कि मैं उसकी बहन बनूं, किसी ने मांगा मैं उनके शहर का ये हूँ, पर खाली 2 लोगों ने मांगा था पहचानने की आंख। ये वही सरोवर है जहाँ पर बैठ के उन 8 योगियों ने तप किया था। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। बहुत इससे भी पीछे की घटनाएं हैं। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इतिहास बहुत बड़ा है, पर समझने वाली बात यह है, पिता ने उसकी शादी की कोड़ी सी, पर वो निकला खूबसूरत नौजवान। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कैसे? इक्को देवनहार, उसने विश्वास रखा देने वाला यही है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। जब हम दूसरे से उम्मीद लगा लेते हैं ना, तो समझ लो उसको पीट कर दी। पाछा कहते तो उम्मीद सिर्फ इससे लगा, सारे काम तेरे लोग ही करेंगे, पर तभी करेंगे जब तू इससे उम्मीद लगा के रखेगा केवल। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। वो नमित बनते हैं, कृष्ण जी भगवत गीता में कहते हैं हर कोई नमित है, अपने अपने कर्मों के हिसाब से, पुण्यों के हिसाब से करेक्टर बन जाता है कि इसने करण का रोल प्ले करना है, इसने अर्जुन का प्ले करना है, अपने अपने निमित्त के हिसाब से। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। जैसे कर्म किए होते हैं वैसा फल मिलता है। तो जब गुरु देता है तो जो लोग आपको दे रहे होते हैं वो अपना कैरेक्टर प्ले कर रहे होते हैं, देने वाला गुरु ही है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सब मंगते तू दाता, तू दाता, तू दाता, देवनहार।
सब मंगते पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपे अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचाओ सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्याओ जो पर चाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है जन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है मर्द काल का त्रास नुवरी है वो जो सदा हमारे पछा सरियस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखन हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान है कट कट के पट पट की जान है जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करतो कब मैं मिलत देता
ਕਰ ਸਭ ਜੇਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਧਾਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਮੋਜ ਉਤਾਰ ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰਿਆਲਮ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਬ ਆਦਿ ਅਨਿਲ ਅਨਾਦ ਸੰਭ ਤਾਂਕਾ ਮੂੜ ਉਚਾਰ ਤੁਭੇਦਾ ਜਾਕੋ ਪੇਵ ਨ ਪਾਪ ਤੁਭੇਦਾ ਤਾਂਕੋ ਕਰਪਾਨ ਅਨਮਾਨ ਮਹਾ ਮੂੜ ਕਚ ਭੇਦ ਨ ਜਾਨ ਮਹਾਦੇਵ ਕੋ ਕਹਿਤ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੇਨਤ ਨੈ ਪੇਵ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁਧ ਹੈ ਜੇਤੀ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇਤੀ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਇਕ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਰੰਗ ਪਿਓ ਰਾਵ ਕਈ ਕੋਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇ ਤਜ ਕੀਨੀ ਕੁਝ ਖਾਨ ਬਹੁ ਰਚ ਦੇ ਕਹੂੰ ਕੁਲ ਰਾਜਾ ਹਵ ਬੈਠਾ ਸਮਟ ਪਿਓ ਸੰਕਰ ਬੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸੇ ਅੰਭਵ ਅਵਰ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਾਰ ਅਸਿਕ ਸੰਗਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤੇ ਉਤਪਾਤਾ ਸਗਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਕਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਝ ਤਵ ਸਰਣੀ ਪਰੈ ਕਹਿ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹਵ ਮਰੈ ਉਰਖ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਜਿਨਕੇ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਸਭ ਕਾਲਾ ਅਰਿਸ਼ਟ ਕਰੇ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਨ ਜਾਏ ਨਿਹਰੋ ਤਾਕੇ ਤਾਪ ਤਨਗਮੋ ਹਰੋ ਉਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਮ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਛਾ ਛੈ ਸਕੇ ਨ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੇ ਸੰਭਾਰਾ ਪਾਸ ਤੇ ਤਾਏ ਨਰ ਨਾਮ ਤੇ ਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੈ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੇ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੈ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੇ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਨੰਦ ਕਿਉਂ ਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਕੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਇਆ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਸਾਰਨਾ ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੋ ਪਾਰੇ ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ
ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਫੁੱਕਾਂ ਸਭ ਗੁਣ ਆਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੂਜ ਆਈਆਂ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ ਜਿ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਭੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਮਨ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ ਤੇ ਪਵਿ ਸਤਿਗੁਰੁ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਵਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ
ਹਰ ਵੇਲੇ ਮਾਲਕਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਖਾਨੇਆ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਦਰ ਤੇਰਾ ਲਗੇ ਪਿਆਰਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਰ ਤੇਰੇ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਵੱਖਰੀ ਦਿਸੇ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਦਿਸੇ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਦਿਸੇ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਖਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਖਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਖਾਨੇਆ ਹਰ ਵੇਲੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਿਛ ਨਹੀਂ ਜੋ ਕਿਛ ਹੈ ਸੋ ਤੇਰਾ ਤੇਰਾ ਤੁਝ ਕੋ ਸੌਂਪਦੇ ਤੇਰਾ ਤੁਝ ਕੋ
सौंप दे, क्या लागे मेरा मेरा मुझ में किछ नहीं, जो किछ है सो तेरा गुरुजी, तेरा तुझको सौंपते क्या लागे मेरा गुरुजी, क्या लागे मेरा गुरुजी, क्या लागे मेरा, क्या लागे मेरा गुरुजी, जो किछ है सो तेरा, क्या लागे मेरा गुरुजी, जो किछ है सो तेरा, हर वेले हर वेले गुरु जी तेरा शुक्र मनाने आ, हर वेले गुरु जी तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, हर वेले गुरु जी तेरा शुक्र मनाने आ, भूल न जावा तेरिया दितिया दाता नूं, तेरिया दितिया दाता नूं, तेरिया दितिया दाता नूं, हर पल हर दम शुक्र करा मैं कदी ना विसारा दाता नूं, ना विसारा दाता नूं मैं हर पल अर्ज करा, कदी ना विसारा दाता नूं मैं हर पल अर्ज करा, हर वेले गुरु जी तेरा शुक्र मनाने आ, शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा ही दिता खाने आ, तेरा शुक्र मनाने आ, तेरा ही
ਹਰ ਵੇਲੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਖਾਨੇਆ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਨੇਆ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। ਸਦਾ
शिव जी सदा जय गुरु जी की।